बाप रे, इतना गर्मी और साला धूप भी बहुत तेज है। अभी तो ये ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है। दम है तो आगे बढ़ के दिखा पेलू। तेरा तो मैं के तो। अरे भगवान जी, हमको घर जाने दो यार, बस थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर दो प्लीज। अभी तो 100 वाट जला है, हाइलोजन अभी बाकी है। अच्छा, अब हम घर जाके दिखाएंगे, वो भी आपके सामने। खत्म।